के शर्मा तुम सभी से ये कहना चाहता हूँ कि तुम अक्की द हॉट पिस्टन्स को लाइक, शेयर और सबसे ज्यादा सब्सक्राइब करो। 2 लाख नहीं 5 लाख करो भाई। 2 मिलियन है। 2 मिलियन नहीं 5 मिलियन करो और बढ़ाते ही जाओ। हाय गाइस, दिस इज आकी एंड यू आर वाचिंग आकीडी हॉट पिस्टन्स यूट्यूब चैनल। तो गाइस सबसे पहले आप सबसे माफ़ी चाहूँगा क्योंकि वीडियोस डालने के लिए थोड़ा सा डिले हो गया चैनल पे। वो इसलिए क्योंकि इस वक्त मैं आया हूँ पंजाब के अमृतसर शहर में एक छोटी सी लेकिन बहुत ही ब्यूटीफुल राइड को एंजॉय करने के लिए, जो कि मैं करने वाला हूँ जावा मोटरसाइकिल ब्रांड के साथ पंजाब द टूर, जिसमें मैं आप सभी को दिखाऊँगा पंजाब के हसीन कल्चर को और बहुत यहाँ पर मस्ती करने वाले हैं। बहुत कुछ मुझे सीखने को मिलेगा, बहुत अच्छे अच्छे राइडर्स यहाँ पे आने वाले हैं। सो ये टोटल 7 दिन की राइड रहेगी, जो कि मैं आपको 2 एपिसोड में दिखाऊंगा। तो सोच क्या रहे हो, जल्दी से जाओ, लाइक ठोको। तो चलिए, राइड तो कल शुरू होने वाली है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सी बाइक मुझे इस राइड के दौरान चलाने को मिलेगी। तो गाइस, जो बाइक्स इस टूर में मैं चलाने वाला हूँ उनमें से एक है जावा 300 293 सीसी का इंजन इसमें लगा हुआ है, जो कि 28 न्यूटन मीटर टॉर्क और 27 bhp का पावर प्रोड्यूस करता है। बाकी आप लोग देख सकते हैं ये बाइक कितनी ज़्यादा खूबसूरत है। टोटली क्लासिक प्लेटफॉर्म पे ये बाइक बनी है, एकदम क्लासिक लुक है इसका, लेकिन इसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज़ किया गया है, जैसे कि फ्यूल इंजेक्टर है इस बाइक में और रेडिएटर यहाँ पे इस बाइक में लगा हुआ है। और सबसे इंटरेस्टिंग मुझे ये लगा इस बाइक का मीटर, जो कि कंप्लीट उल्टा है। मतलब मैं यहाँ पे बैठ के चलाऊंगा तो मीटर कंप्लीट उल्टा चलेगा, तो थोड़ा सा मुझे कंफ्यूज होगा, लेकिन ये कुछ नई चीज़ मुझे ट्राई करने को मिल रही है, तो ये मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात है। तो चलते हैं, दूसरी बाइक मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस, ये है जावा 42। ये बाइक के स्पेसिफिकेशन भी ऑलमोस्ट जावा क्लासिक 300 के जैसे ही हैं, बस कुछ चीज़ें इस बाइक में चेंज हैं, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे इसका स्पीडोमीटर ये एकदम अलग से इन्होंने दे रखा है यहाँ पे, और इसकी हेडलाइट भी थोड़ा सा चेंज है जावा क्लासिक 300 से अगर हम कंपेयर करें। बाकी इंजन स्पेसिफिकेशन सेम है, एग्जॉस्ट भी इसमें 2 आते हैं। और मैंने अभी इसकी एक छोटी सी टेस्ट ड्राइव ली और मुझे कंपेयर टू उस बाइक के मुकाबले ये बाइक थोड़ा सा ज़्यादा कंफर्टेबल लग रही है। बाकी आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन, इसमें भी ABS आता है, इसमें भी फ्यूल इंजेक्टर है, इसमें भी आपको रेडिएटर मिलता है और इसका हैंडल थोड़ा सा बड़ा है, और इसीलिए ये बाइक थोड़ा सा मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल लगी जावा 300 से अगर हम कंपेयर करेंगे तो। ओके, तो गाइज ये है वो तीसरी बाइक जावा प्राग, जो कि हम इस राइड में चलाने वाले हैं। अब ये बाइक की खास बात ये है कि इसमें 334 सीसी का इंजन आता है, जो कि 30 bhp का पावर प्रोड्यूस करता है। और दूसरी क्या खास बात है, ये सिंगल सीट
बाइक है जो कि कंपनी से मिलना शुरू हो जाएगी। वो इसलिए क्योंकि ये बाइक अभी तक लॉन्च नहीं हुई है, बस टेस्ट ड्राइव के लिए अवेलेबल है। सो इससे ज़्यादा गोल्डन चांस हमको क्या मिलेगा? जो बाइक अभी तक मार्केट में आई नहीं है, हम उसको चलाने वाले हैं पंजाब दे टूर में। The ride what we called as the Punjab the Tour. Our attempt of exploring Punjab in a very different way. Today we are moving from here to the dealership. From motorcycle dealership we are going to pick up our motorcycles. Apart from that, motorcycle has a radiator, cooling fan. आप अगर कहीं बीच में रुक गए तो आपको कहीं से इंजन से आवाज आने लगी तो that's a fan, cooling fan which is on, which is trying to cool the engine. तो गाइस हमारा पंजाब का टूर अभी शुरू हो चुका है और अब इस वक्त आए हैं हम यहाँ पे गोल्डन टेम्पल में। और आप लोग देख सकते हैं ये पीछे जो भी हैं ये मेरे साथी हैं जो कि इस पंजाब का टूर में मेरे साथ राइड करेंगे। तो यहाँ पे जाते हैं, यहाँ के लंगर का मज़ा उठाते हैं। तो यहाँ पे अब राइड शुरू होने वाली है और आप लोग देख सकते हैं हम यहाँ पे फुल ऑफ सेफ्टी गियर के साथ रेडी हैं राइड पे जाने के लिए। और आजू बाजू आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जावा मोटरसाइकिल के पैशनेट राइडर्स हैं जो कि इस राइड में मेरे साथ ज्वाइन होने वाले हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले जाएंगे वाघा बॉर्डर, जिसको अटारी बॉर्डर भी कहते हैं, तो वहाँ पे जाएंगे और वीडियो को देखते रहो, बहुत कुछ धमाकेदार होने वाला है। ओके तो गाइज अभी हम लोग जा रहे हैं यहाँ पे आर्मी कैंपस में। तो यहाँ पे एक छोटा सा मीटअप है और आर्मी के जवान हमको एक छोटा सा ब्रीफ देंगे और साथ में करेंगे ब्रेकफास्ट। एक छोटी राइड कंप्लीट हो चुकी है, 30 किलोमीटर हमने चलाया जावा मोटरसाइकिल को, बहुत मज़ा आया। और यहाँ पे ठंडा एक नंबर है और गाड़ी चलाने में तो सच में बहुत मज़ा आ रहा है। आई जॉइंड BSF in 1995. इसके बाद आई वॉज कंपनी कमांडर लाइक हिम in Rajasthan, then run of Kutch, then I operated in Kashmir Valley during peak of monsoon. क्या बात है? ये इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है और यहाँ पे पूरी फेंसिंग लगी हुई है। अभी इस वक्त हम इंडिया के कोने में खड़े हुए हैं और बस कुछ ही दूर से पाकिस्तान चालू हो रहा है। ओके तो गाइज अभी 90 किलोमीटर की छोटी राइड हो चुकी है और अब यहाँ पे हम लोग आए हैं शहीद अगर सिंह के स्मारक में। आप लोग को तो पता होना चाहिए जब इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था तो शहीद अगर सिंह ने बहुत सारे पाकिस्तान के टैंक को नस्तो नाबूद कर दिया था। तो वहाँ पे आए हैं, यहाँ पे थोड़ा सा अभी छोटा मीटअप है, थोड़ा डिस्कस करेंगे राइड के बारे में और ज़्यादा मज़ीद जानकारी लेंगे शहीद अगर सिंह के बारे में। बाकी बात करते हैं जावा 42 की। तो मैं इसको अभी 90 किलोमीटर चला चुका हूँ। काफ़ी स्मूथ बाइक है, बहुत ही पावरफुल बाइक है और चलाने में काफ़ी मज़ा आता है। और ये बाइक जब हाथ में आती है तो ऐसा लगता है कि कोई सॉलिड चीज़ हाथ में आई है। सो बहुत दमदार बाइक है। बाकी धीरे धीरे मैं आपको बताऊंगा क्या क्या अच्छी बातें हैं, क्या क्या खामियां हैं। सो देखते हैं, चलो राइड को तो एंजॉय करो, बने रहो हमारे साथ। मोटरसाइकिल कैसी है? अच्छी है, अच्छी लग रही है। फोटो खींचने मज़ा आ रहा है, चलाने मज़ा आएगा। चला के देखना चाहोगे? चला के देखेंगे। लाइसेंस है? लाइसेंस है। ठीक है, अंदर जाके आता हूँ। तो यहाँ पे अभी दोपहर हो चुकी है तो लंच का इंतज़ाम यहाँ पे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने हमारे लिए करा है। तो बिना टाइम वेस्ट किए थोड़ा सा लंच करते हैं। पेट पूजा ज़रूरी है एनर्जी लेवल मेंटेन करने के लिए, क्योंकि बहुत बड़ी राइड होने वाली है। लोग इसको रोज देखते हैं, आप इसकी हिफाजत करते हैं। आई डोंट नो क्या बोलूँ, गाँव से खड़े हो जाते हैं आप लोगों को देख के।
मेरे बापू के पास ये गाड़ी था